हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर रीना मोड़ अन्वी होम्योपैथी क्लिनिक में आपका स्वागत करती हूं। तो आज हम बात करेंगे एलर्जिक राइनाइटिस के बारे में। क्या होता है एलर्जिक राइनाइटिस एंड इसके साइन एंड सिम्टम्स क्या होते हैं और होम्योपैथिक में इसकी कौन कौन सी मेडिसिन होती हैं जिससे हम इसको क्योर कर सकें। इससे पहले अगर आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नीचे दी गई बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आगे आने वाली सारी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहिए। तो दोस्तों, आज की वीडियो के एंड तक बने रहिए, ये आपके लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव हो सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि एलर्जिक राइनाइटिस क्या होता है। तो दोस्तों, एलर्जिक राइनाइटिस कोई एक हार्मफुल डिजीज़ नहीं है। इसके अंतर्गत क्या होता है कि हमारे शरीर की कुछ कोशिकाएं होती है जो किसी पर्टिकुलर थिंग्स के प्रति हाइपर सेंसिटिव हो जाती है। इसकी वजह से बार बार छींके आना, नाक से पानी आना या कई बार हेडेक होने लग जाता है या फिर कई बार स्किन इरिटेशन भी हो जाती है। ये सब परेशानी आ जाती है किसी पर्टिकुलर थिंग्स के कॉन्टेक्ट में जाने से या फिर उस एरिया में जाने से। तो ये कौन कौन सी जो चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से होती हैं। तो सबसे पहले तो ये वेदर चेंजेज इंक्लूडेड है इसके अंतर्गत। अगर कोई मतलब कई पर्सन होते हैं जो वेदर के प्रति बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं। जैसे ही वेदर चेंज हुआ, छींके आना या फिर जुकाम लग जाती है उनको बार बार, तो वेदर चेंजेस की वजह से हो सकता है। या फिर कोई स्मोक वाला एरिया हो जहाँ पे बहुत ज़्यादा धुएँ हो, उसकी वजह से भी हो सकता है। डस्ट एलर्जी हो सकती है, कहीं डस्ट वाले एरिया में गए तो उसकी वजह से भी हो सकता है, बार बार छींकें आने लग जाती है। या फिर पोलन ग्रेन्स यानी कि परागकण, इसकी वजह से भी हो सकता है। या फिर कोई सॉफ्ट टॉयज़ की स्मेल वगैरह हो, इससे भी हो सकता है। एनिमल डग, एनिमल वेस्टेज, इसकी वजह से भी, इनकी स्ट्रॉन्ग स्मेल से भी हो सकता है। या फिर कोई खाने की जो चीज़ें हैं लाइक एग हुआ, फिश हुआ या फिर जो मशरूम है, इसकी वजह से भी एलर्जिक हो सकती है। तो अगर ये परेशानी अगर एक या दो बारी हुई तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये अपने आप, जैसे आप उस जो पर्टिकुलर थिंग है जिसकी वजह से एलर्जी है उससे अगर आप दूर हो जाएंगे तो ये आपकी सबसाइड हो जाएगी दिक्कत। पर अगर यही प्रॉब्लम आपको बार बार रहे या फिर किसी लंबे टाइम तक रहे तो ये आपके लिए दिक्कत पैदा कर सकती है। ये एक बड़ी डिजीज़ का रूप ले सकती है, लाइक साइनस हो गया, नेजल पॉलिप हो गया या फिर अस्थमेटिक अटैक आने लग जाते हैं या फिर एलर्जिक ब्रोंकाइटिस भी हो सकता है। तो इस परेशानी का फिर इलाज कराना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो होम्योपैथिक में इसकी कौन कौन सी मेडिसिन है जिससे हम इसको क्योर कर सकें, तो इसके बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले होम्योपैथिक मेडिसिन आ गई हिस्टामिनम। हिस्टामिनम 200 की डोज आप किसी भी एलर्जी कंडीशन में ले सकते हैं, लाइक बार बार छींके आना या फिर जो नाक से पानी बहना या फिर ये जो जैसे कि आप डस्ट वाले एरिया में गए उसकी वजह से आपको ये सब परेशानियां बढ़ रही है, हेडेक होने लग गया या फिर कोई स्किन की इरिटेशन भी अगर जो पर्टिकुलर थिंग्स के पास अगर आप जाएंगे पर्टिकुलर एरिया में तो उसकी वजह से हो रहा है, तो आप हिस्टामिनम 200 की डोज दिन में एक बार ही लीजिए, आपको काफ़ी रिलीफ मिलेगा। यानी ये मेडिसिन थोड़े लंबे टाइम तक रखेंगे तो ये जो परेशानी है ये एकदम सही हो जाएगी। तो हिस्टामिनम 200 की डोज आप डायरेक्ट टंग पे भी ले सकते हैं या फिर आप पिल्स में भी ले सकते हैं, आप कैसे भी ले सकते हैं, आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगी। इसके अलावा नेक्स्ट मेडिसिन की बात करें तो हम एलियम सीपा। एलियम सीपा के अंतर्गत क्या होता है कि बार बार छींकें आती हैं, नाक से पानी आता है या फिर आंखों से भी पानी आता है। और ये जो नाक से पानी आता है वो बहुत ही कोरोसिव होता है, यानी कि जहाँ भी ये जो नाक वाला पानी टच होता है वहाँ पे एकदम छीलन सी आ जाती है, वहाँ पे फिर बर्निंग होने लग जाती है। अगर ये वाली कंडीशन आती है और ये सिम्टम्स अगर इवनिंग में ज़्यादा एग्रावेट हो रहे होते हैं या इन सिम्टम्स के साथ में अगर हेडेक भी हो रहा होता है तो आप एलियम सीपा 30 की डोज दिन में 3 बार ही लीजिए, आपको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा। नेक्स्ट मेडिसिन की बात करें तो नेक्स्ट मेडिसिन है आर्सेनिक एल्बम। आर्सेनिक एल्बम के पेशेंट के अंतर्गत क्या क्या सिम्टम्स आते हैं कि पेशेंट को जो डिस्चार्ज होते हैं उसके बाद में बर्निंग फील होती है एंड जो चेस्ट में एकदम जकड़न से फील होती है एंड वीजिंग साउंड आता है चेस्ट के अंतर्गत एंड जो गले में एकदम खराश हो जाती है एंड पेशेंट को फील होता है कि अगर थोड़ा गर्म पानी पिए तो उसको काफ़ी रिलीफ मिलेगा। अगर ये वाले सिम्टम्स नाइट में ज़्यादा एग्रावेट हो रहे हो तो आप आर्सेनिक एल्बम 30 की डोज दिन में 2 बार ही लीजिए, आपको काफ़ी रिलीफ मिलेगा। इसके अलावा हम नेक्स्ट मेडिसिन की बात करें तो नेक्स्ट मेडिसिन नेट्रम्यूर।
नेट्रोम्यूर पेशेंट के अंतर्गत क्या सिम्टम्स आते हैं कि पेशेंट को एक बार के लिए एकदम से ड्राई नोज हो जाता है एंड देन उसके बाद में एकदम रनी नोज हो जाता है। अगर ये ड्राई नोज एंड रनी नोज वाली कंडीशन ऑल्टरनेट हो रही हो पेशेंट को, एक बारी ड्राई एक बारी रनी नोज, तो आप नेट्रोम्यूर 30 की डोज दिन में 2 बारी लीजिए, आपको काफ़ी रिलीफ मिलेगा। इसके अलावा नेक्स्ट मेडिसिन की बात करें तो जेल्समियम के पेशेंट को क्या फील होता है, जेल्समियम के पेशेंट को लगता है कि उसके जो गले में होती है वो खुजली हो रही है, टिंगलिंग फीलिंग हो रही है एंड पोस्ट नेजल में भी इचिंग होती है उसको एंड रनी नोज रहता है, स्नीजिंग आती है बार बार एंड पेशेंट को एकदम वीकनेस फीलिंग होती है, प्यास बिल्कुल भी नहीं लगती, एकदम डल फील करता है, बिल्कुल भी काम करने का मन नहीं करता है। अगर ये वाले सिम्टम्स पेशेंट के अंतर्गत है तो आप जेल्समियम 30 की डोज दिन में 3 बार ही लीजिए, आपको काफ़ी रिलीफ मिलेगा एंड ये मेडिसिन थोड़े दिन कंटिन्यू रखेंगे तो आपके सारे सिम्टम्स सबसाइड हो जाएंगे और आपको धीरे धीरे रिलीफ मिल जाएगा। इसके अलावा अगर हम नेक्स्ट मेडिसिन की बात करें तो पल्सीटिला 30 पल्सीटिला की डोज आपको कैसे लेनी है। पल्सीटिला मेडिसिन के पेशेंट में सिम्टम्स आते हैं कि पेशेंट को प्यास बिल्कुल भी नहीं लगती एंड जो डिस्चार्जेज होते हैं वो एक चेंजेबल कंडीशन में होते हैं, जिसकी एक बार के लिए आपको एकदम थिन डिस्चार्ज आ गया नोज से, फिर उसके बाद येलो डिस्चार्ज आने लग गया एंड ये जो सिम्टम्स होते हैं वो अगर आप रूम से बाहर जा रहे हो तो पूरे सिम्टम्स सबसाइड हो जाते हैं, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती है। जैसे आप रूम के अंदर आते हो या फिर कोई वार्म प्लेस में जाते हो तो आपके ये सिम्टम्स एग्रावेट हो जाते हैं और पल्सीटिला के पेशेंट को बिल्कुल भी प्यास नहीं लगती है। अगर ये वाले सिम्टम्स पेशेंट के अंतर्गत आ रहे हैं तो आप पल्सीटिला 30 की डोज दिन में 3 बारी लीजिए, आपको काफ़ी रिलीफ मिलेगा। एंड दोस्तों वीडियो कैसा लगा ये ज़रूर बताइए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो। धन्यवाद।